أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس امید اور دعا کے ساتھ کہ آپ سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. پروگرام سیاسی شطرنج میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. خواتین و حضرات، ملکی سیاست میں تحریک انصاف کی تاریخ میں جتنے بڑے بڑے یو ٹرنز لیے گئے ہیں اس کی شاید ہی کوئی ماضی میں ہمیں مثال موجود نظر آئے. مگر بات یہاں یو ٹرنز کی نہیں ہو رہی ہے، بات یہاں ایک ایسے معاملے کی ہو رہی ہے جو اب قانون کا حصہ بن چکا ہے. صدر مملکت عزت ماپ عارف علوی صاحب نے ایک روز قبل سوشل میڈیا پر جاری کردہ پیغام میں کہا ہے کہ اللہ جانتا ہے میں نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر دستخط نہیں کیے ہیں، میں دونوں بلوں سے اتفاق نہیں کرتا، میں نے عملے کو دستخط کیے بغیر بلز واپس بھیجنے کا کہا تھا مگر میری مرضی اور حکم کو مجروح کیا گیا، کئی بار عملے سے بلز واپس کرنے کی تصدیق بھی کی، بل سے متاثر ہونے والوں سے سب سے معافی مانگتا ہوں. ملک کے صدر کا یہ رویہ اس سارے معاملے کی حقیقت بیان کرنے کے بجائے اسے مزید الجھانے کا سبب بن رہا ہے. قانون بننے کی خبر 19 اگست 11:37 پر پہلے ایک نجی نیوز چینل اور پھر تمام نیوز چینلز پر چلتی ہے. اس کے بعد اگلے ہی دن 20 اگست 1:45 پر انگلش میں اور 2:04 پر اردو میں ٹویٹ کر کے صدر مملکت صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے دستخط نہیں کیے. یعنی تقریباً 26 گھنٹے گزر جانے تک صدر کو پتا ہی نہ تھا کہ قانون بن گیا ہے، خبر چل گئی ہے. آرٹیکل 75 کے مطابق جب کوئی بل منظوری کے لیے صدر مملکت کو ارسال کیا جاتا ہے تو صدر کے پاس دو آپشنز ہوتے ہیں، یا اس بل کو منظور کر لیا جائے یا پھر مخصوص مشاہدات اور اپنی ریزرویشنز لکھ کر اس کو دوبارہ پارلیمان کو بھیج دیا جائے، ریجیکٹ کر دیا جائے ایک طریقے سے. آرٹیکل 75 میں کوئی تیسرا آپشن موجود نہیں ہے. یہاں یہ سوال بھی اہم ہے کہ صدر مملکت نے بلز قانونی طریقے کار سے اعتراضات لگا کر واپس کیوں نہیں بھیجے؟ آئین میں بل واپس کرنے کی مدت 10 دن واضح طور پر موجود ہے، اگر اس پر عمل نہ ہو تو بل قانون بن جاتا ہے. کیا صدر مملکت عارف علوی کو اس بات کا بھی علم نہ تھا؟ اور تازہ ترین پیش رفت میں ایوان صدر کی جانب سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس، جو پہلے ٹویٹر تھا، اس میں بیان میں کہا گیا ہے کہ کل کے واضح بیان کے پیش نظر ایوان صدر نے صدر مملکت کے سیکرٹری وقار احمد کی خدمات اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو واپس کر دی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایوان صدر نے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے یہ بھی درخواست کی ہے کہ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کی 22 گریڈ کی آفیسر حمیرہ احمد کو صدر مملکت کی سیکرٹری تعینات کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو سیاسی لیڈران ہیں ان کی جانب سے بھی رد عمل آنے کا سلسلہ جاری ہے. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی کا یہ کہنا ہے کہ صدر مملکت نے اپنے بیان سے جو کام کیا ہے وہ صحیح نہیں ہے، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تنقید کا نشانہ بنایا ہے. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اب ماہرین، قانونی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ سینٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ تفتیش کرے گی صدر مملکت کے اسٹیٹمنٹ کی، اور اگر صدر مملکت قصوروار پائے گئے تو ان کو سزا ملے گی، عہدے سے فارغ کیا جائے گا. لیکن اگر ان کا سٹاف یہاں پر قصوروار پایا گیا تو ان کو بھی سزا مل سکتی ہے. یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن ایک بات واضح ہے کہ اس قانون پر عمل تو شروع ہو چکا ہے، عدالت بن چکی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی آج پیش کیا گیا سائفر کے کیس میں، اور یقیناً یہ بہت امپورٹنٹ کیس ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ قانون اگر رہتا ہے تو کس شکل میں رہے گا، نہیں رہتا تو کیا ہوگا. صدر مملکت کے اوپر بتایا جا رہا ہے کہ اس میں کافی پریشر ہے. ہم جانتے ہیں کہ ٹویٹر پر بھی وہ ٹرینڈ کر رہے تھے اور لوگ ان کے حق میں اور ان کی مخالفت میں بیانات دے رہے تھے، ایک مکس سینٹیمنٹ پایا جاتا ہے. لیکن اس پوری صورتحال سے جو ہمارا پہلے ہی الجھا ہوا سیاسی عمل ہے جس کی وجہ سے ہماری معیشت تباہی کے دہانے پر ہے، معاشی صورتحال ہم جانتے ہیں، ملک کے مسلسل بڑھتے ہوئے قرضے، پاور سیکٹر میں مسلسل سرکولر ڈیٹ میں اضافہ، ہمارا جو اس وقت ہمارے ترسیلات زر ہیں ریمیٹنسز وہ ڈکلائن کر رہے ہیں، ہمارے ایکسپورٹس ڈکلائن کر رہی ہیں، ایسے میں مشکلات بڑھ رہی ہیں اور ان مشکلات کا سامنا ہر پاکستانی کو کرنا پڑ رہا ہے. ہم جانتے ہیں کہ سیاسی حالات نے معاشی حالات پر بڑا اثر چھوڑا ہے اور اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی حالات کو درست کر لیا جائے تاکہ ہم معاشی طور پر اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں اور ہر پاکستانی کے اوپر جو ایک لٹکتی تلوار ہے اس کو ہٹایا جا سکے. اس اہم ایشو کو ڈسکس کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید حسن مرزا صاحب. بہت بہت شکریہ مرزا صاحب، آپ اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا. سراج الحق صاحب آج ایک مثال دیتے ہیں پریس کانفرنس کرتے ہوئے، اور وہ یہ کہتے ہیں حضور کہ اگر کوئی چیف جسٹس یہ فیصلہ دے دے کہ اس کو سزائے موت ہونی چاہیے اور پھر کہہ دے کہ جیسے فیصلہ تحریری طور پر آئے تو کہے کہ یہ دستخط تو میرے ہیں ہی نہیں، تو یقیناً یہ صورتحال ایک اچنبے کی صورتحال ہوگی. آپ کی نظر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کیا کوئی سیاسی مقاصد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی سیاسی شطرنج میں کوئی چال چل رہے ہیں،
क्या कर रहे हैं वो आपकी नजर में? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, हम तो पहले दिन से ये बात कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है ये एक झूठ का पलंदा है और ये फ्रॉडियों का एक ग्रोह है। इन्होंने इस मुल्क के साथ, इस मुल्क के नौजवानों के साथ जो खिलवाड़ किया है, जो उन्हें इन्होंने एक झूठे ख्वाब दिखाए हैं, ये बहुत जल्द बेनकाब होंगे। और जिस तरीके से सदर अलवी ने एक्ट किया है, ये तो एक आईनी ओहदे पर बैठा हुआ शख्स इतना गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहा है और जिस पे शायद अब कोई वीडियो भी अपलोड की गई है, कोई प्रेसिडेंट हाउस के अमले के तरफ से या मेरे सुनने में आई है, मैंने खुद नहीं देखी, तो ये साइन भी कर रहा है और कह रहा है कि मैंने दस्तखत ही नहीं किए। तो जो शख्स, अगर ये बात भी मान ली जाए कि उसने नहीं किए, तो जो शख्स इतने जिम्मेदाराना ओहदे पर बैठा हुआ इतना गैर जिम्मेदाराना रवैया रखता है, मेरा नहीं ख्याल कि उसको ज्यादा देर इस मुल्क के इस आईनी ओहदे पर बैठने का कोई हक है। उसके साथ सख्त तदीबी कार्रवाई होनी चाहिए कानून और आईन के मुताबिक। उसने जो ये आईन के साथ मजाक किया है, मेरे ख्याल है ये नाकाबले माफी है। क्यों किया है, क्या वजह हो सकती है? वो सियासी पॉइंट स्कोरिंग उनकी ये फितरत में शामिल है कि वो फैसले करते हैं, फिर उनसे इनराफ करते हैं। वो आपके सामने आईएमएफ वाला सारा ड्रामा है, किस तरह वो उन्होंने वो प्ले किया, फिर साइफर वाला ड्रामा है आपके सामने, उन्होंने वो किस तरह किया, फिर माफी मांग ली, फिर आगे चलने की बातें कर रहे हैं। अब भी उन्होंने कोई ना कोई अपनी पॉइंट्स स्कोरिंग की होगी जिससे वो सियासी फायदे हासिल करना चाहते हैं। और क्या फायदा हो सकता है? सियासी में यही सोचने पर मजबूर हूं हुजूर, क्या सियासी फायदा हो सकता है? देखिए, वो आप और कुछ नहीं तो यही समझ लें कि वो इस लॉबिंग के चक्कर में होंगे कि अब हमें इक्तदार इस तरफ से मिलने का इम्कान है तो अब हम इस तरफ चल पड़े, यही उनका हो सकता है। और उन्होंने इससे क्या कौम की खिदमत करनी थी ये बात करके? पीटीआई के वकला कहते हैं कि वो अदालत उज़्मा का दरवाजा खटखटाएंगे इंसाफ के लिए, और साथ साथ ये भी कहा जा रहा है माहिर कानून की जानिब से कि सेनेट के पास ये अख्तियार है कि वो तफ्तीश करें और फिर जो कसूरवार हो उसे कैफरे किरदार की तक पहुंचाया जाए, उसको सजा दी जाए। आपकी नजर में इस पूरे मामले का एंड रिजल्ट क्या निकलेगा, या निकलेगा भी कि नहीं? देखें, अब तो बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है ना जी, अब कोई उसमें अभाम तो रह नहीं गया। पर बिल्ली थैले में वापस भी तो हुजूर जा सकती है ना? नहीं, वो सारा कुछ हो सकता है जी, कोई चीज भी सियासत में तो कोई चीज भी जो Anything है वो, जी हाँ, वो तो बिल्कुल यकीनन है, लेकिन अब मेरा नहीं ख्याल वो बेनकाब हो चुके हैं जी। और सदरे मुमलिकत को इतना वक्त आपकी नजर में क्यों लगा ट्विटर पे आके, एक्स पे आकर या अपना बयान देने में? क्या वो वेट कर रहे थे कि निगरा सेटअप आ जाए, निगरा काबीना आ जाए और फिर वो ये ट्वीट करें? देखिए, ये तो टाइमिंग उन्होंने सेट करनी है ना, अब आपका प्रोग्राम चल रहा है तो इसमें आपने एडजस्ट करना है ना कि मैंने कौन सी हेडलाइन देनी है, कौन सी मैंने खबर बनानी है, कौन सी मैंने, वो आपके पास या प्रोड्यूसर के पास है, तो ये तो उनके पास है ना कि उन्होंने किस टाइम का इंतखाब करना है और क्या फायदा हासिल करना है और कौन सा मौजू टाइम है। वो तो एक फिल्म है और उसको डायरेक्ट कोई बाहर से बैठ के कर रहा है, ये तो कठपुतलियां हैं। वो जैसे जैसे प्ले करता जा रहा है ये कठपुतलियां आगे जो है वो, लेकिन मुर्जा साहब ये भी तो सोचने की बात है, ये भी तो सोचने की बात है कि कानून, सदर मुमलकत कह रहे हैं कि उन्होंने उस पर अप्रूवल नहीं दिया, अपनी रजामंदी जाहिर नहीं की और उसी कानून के तहत अब कार्रवाई शुरू हो गई है, खसूसी अदालत बन गई है, शाह महमूद कुरैशी गिरफ्तार हो गए, अदालत में आज पेश भी हुए हैं, तो क्या वो कानून आईनी तौर पर जिंदा है अभी या नहीं? मैं समझता हूँ कि शायद मेरे जो मेरे नॉलेज में है वो ये है कि अगर प्रेसिडेंट एक पे दस्तखत नहीं करते टाइम में तो वो ऑटोमेटिकली एक्ट बन जाता है जी। और अगर वो इस चीज से डिनाई भी कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि वो एक्ट तो बन चुका होगा। तो क्या आप समझते हैं पीटीआई की आखिरी सियासी चाल है, ये आखिरी यू टर्न होगा? नहीं, अब उनकी सियासी चालें हैं कोई नहीं, इसको आप सियासी चाल नहीं कह सकते, ये मुजरमाना अमल है जी, ये उनका क्रिमिनल एक्ट है और इसको
क्रिमिनल एक्ट के तौर पे ही प्रोसीड होना चाहिए जी। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया सैयद हसन मुर्तजा साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला और आपने वाज़े कर दिया है कि अब इस्तीफा तो सदर मुमलिकत का बनता ही है। गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार आमिर इलियास राणा साहब। आमिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। सर, ये बताइए, आज बड़ी अहम मुलाकात भी हुई है निगरान वजीर कानून और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दरमियान सुप्रीम कोर्ट में। साथ साथ अपडेट ये भी आई है कि जो सदर मुमलिकत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे वकार अहमद साहब, उन्होंने भी खत लिखा है सदर को, बोला है मैं बेकसूर हूँ, तहकीकात करवाइए। और जो इंकशाफात उन्होंने किए हैं वो ये किए हैं कि आज तक दोनों बिल्स सेक्रेटरी ऑफिस को मौसूल ही नहीं हुए। हकीकत यह है कि फाइल्स अब भी सदारती चेंबर में मौजूद हैं और वकार अहमद का यह भी कहना था सदर मुमलिकत से कि उनका जो नोटिस था एस्टैब्लिशमेंट को रिपोर्ट करने का, एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन को, वो वापस लिया जाए और तहकीकात करवाई जाए। आपकी नज़र में क्या टारगेट्स थे इस पूरी सूरत हाल के, क्या हासिल करने की कोशिश की गई है, कोई सियासी चाल थी या कुछ और? आमिर इलियास राणा साहब, देखें सदर मुमलिकत के जो सेक्रेटरी हैं वकार साहब, उनको उन्होंने अपनी ख्वाहिश पे सेक्रेटरी रखा। पिछले साल वो एडिशनल सेक्रेटरी थे, अप्रैल में शहबाज शरीफ साहब ने आके, जब इमरान खान साहब ने पौने दो साल से 22 ग्रेड में लोगों को तरक्की नहीं दी थी तो दर्जनों अफसरों को तरक्की दी थी, जिसमें वकार साहब भी थे और सदर ने उनको अपने साथ रखा, जिनको आज सरेंडर करने का कहा। और जिस ऑफिसर डीएमजी की ऑफिसर पीएस जैसे कहते हैं अब, हुमैरा अहमद की खिदमात मांगी, उन्होंने इनकार किया, उन्होंने माजरत किया कि मुझे ऐसे मामले में ना भेजें, क्योंकि क्लियर हो गया वो उनके बैचमेट हैं वकार साहब भी, और एक और बैचमेट उनकी एडिशनल सेक्रेटरी जो इरम बुखारी हैं वो भी ऐवान सदर में है, तो उन्हें हालात का बिल्कुल पता है कि सदर साहब ने गेम खेली है। कोई ऑफिसर इस तरह सदर मुमलिकत के मुकाबले में या वजीर आजम के इस तरह नहीं आता जब वो डायरी नंबर नोट करा रहे हैं कि हमने पहला बिल आया, दूसरा बिल आया, दोनों दफ़ा सदर को भेजा और सदर साहब को बताया ये डेडलाइंस हैं, आप फैसला कीजिए, उन्होंने नहीं किया। और आज जब मुझे सरेंडर किया तब भी वो फाइलें उनके चैम्बर में सदर साहब के पास मौजूद हैं और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से, FIA से या किसी से भी इंक्वायरी कराएं, मैं तमाम दस्तावेजी शवाहिद फराहम करूंगा। शहादत एक्ट जो है, कानून शहादत, वो कहता है कि दस्तावेजात के मामले में जुबानी बात नहीं होती। और शेड्यूल 4 जो है वो सदर के साथ जिन लोगों ने साइन करने होते हैं उन ऑफिसर की वजाहत मौजूद है कि कौन कौन किस कागज पे काउंटर साइन करेगा, और ये बात सदर को पता है। सदर ने 9 तारीख को 13 बिल वापस किए और दोनों बिल उनके पास उससे पहले उनकी टेबल पे मौजूद थे, वो 13 के साथ इन दो को भी भेज सकते थे। 15 को उन्होंने पैमराला साइन करके भेजा कि ओके है, इसको उन्होंने कानून बना दिया, बाकियों को उन्होंने पार्लियामेंट के पास वापस भिजवा दिया कि अब वो मुश्तरका इजलास में जाएंगे, अगर वो जब भी पार्लियामेंट की मुश्तरका इजलास की मीटिंग होगी, असेंबली आएगी, तो वो कानून अगर आने वाली पार्लियामेंट चाहेगी तो उनको पास कर देगी और वो कानून बन जाएंगे खुद ब खुद, सदर साहब ने अगर 10 दिन रोके। अब यहाँ पे मैलाफाइड इंटेंशन सदर मुमलिकत की खामोशी से नजर आ रही है कि उन्होंने पिंडी को भी खुश किया और बाद में कैदी नंबर 804 को भी खुश करने की कोशिश की, जो अटक में उनके चेयरमैन मौजूद हैं, कि जी मैंने तो ये किया, ट्वीट कर दिया और आज उन्होंने सदर ने अपने सेक्रेटरी को लिखा और सदर के सेक्रेटरी को सामने आना पड़ा। ये बड़े वकार साहब ने, मतलब अपने वकार को मजरूह होते हुए देख के कि सदर मुमलिकत ने बिल्कुल कोई कसर ही नहीं छोड़ी, चूंकि रिकॉर्ड पे हर चीज मौजूद है और वो कह रहे हैं कि जनाब मैंने ये काम इसलिए किया और इस तरह किया, तो अब सदर मुमलिकत के ऊपर लाजिम है कि वो इन अपने सेक्रेटरी का जवाब भी दें, क्योंकि ये बड़ी मुश्किल हो जाएगी कि स्टेट के ऊपर इतने बड़े ओहदे पे बैठे हुए शख्स, जो पहले तो उन्होंने तस्लीम किया है कि ये कानून बन चुका है, जो उनकी आखिरी लाइन है ट्वीट की कल के, वो जो कह रहे हैं कि अब इससे जो मुतासिर होंगे मैं उनसे एडवांस में माफी मांगता हूँ, उन्हें पता था कि मेरी खामोशी से ये कानून बन गया है। हमें ये इस तरह की ना चीजें, ये छोटे बच्चे जो क्लास में एक दूसरे से शरारतें करते हैं, टीचर से किसी दोस्त की पिटाई करानी है, वहां पे वो किसी का पेपर गायब कर देते हैं, छुट्टियों का काम जाता है वो चोरी कर लेते हैं, ये काम तो होते देखे थे। ये जो सदर मुमलिकत ने काम दिखाया ना, वैसे कमाल कर दिया, इसके ऊपर इससे ज्यादा नहीं कहा जा सकता। बाकी आपने वजीर कानून की बात की, ये नए वजीर कानून की आप एक मुलाकात को रूटीन की प्रैक्टिस समझें, जाहिर है उन्हें चीफ जस्टिस के सामने, चीफ जस्टिस के पास थ्रू अटॉर्नी जनरल रूटीन में जाना होगा और वो निगरान वजीर कानून है, उन्होंने जाके बहुत सारी चीजें बतानी है कि जी आने वाले दिनों में हम ये करने जा रहे हैं चीफ जस्टिस साहब से, जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी कुछ दिन पहले मिले थे और उन्होंने भी बता दिया। अब ये फैसले जब कोर्ट में जाएंगे, चाहे वो 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने का है या गवर्नमेंट का, तो कर्टसी कॉल थी, इसके अलावा कुछ नहीं था। वो PTI जब अदालत का दरवाजा खटखटाएगी तो क्या हासिल होगा इससे?
देखें ये तो फिर सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी ना कि वो अगर इन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पे और उस पे करती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट को तो शवाहिद मांगने होंगे। सदरे मुमलिकत के खत, सदरे मुमलिकत के सेक्रेटरी के खत आने के बाद तो बिल्कुल बात वही है कि वो पता चल जाएगा कि सदर साहब ने, क्योंकि अब सदर साहब का अपना इखलाकी दावा कानूनी तौर पर साबित करना हो जाएगा जब भी सुप्रीम कोर्ट में ये पीटीआई चैलेंज करेगी। क्या पता वो चैलेंज ही ना करें, कहते रह जाएं, क्योंकि उन्हें भी हालात नजर आ जाएंगे कि कहाँ है। और सदर साहब, फिर सदर साहब को खत लिख देना चाहिए, वो खुद अपनी इम्यूनिटी को खत्म करें, बड़ी अच्छी बात होगी। वो कहें कि मैं चैलेंज कर रहा हूँ और मैं ये बात कह रहा हूँ और आप करें इस बात को, ठीक है इन्वेस्टिगेट करा लें। सदर का तो सेक्रेटरी ये कह चुका है कि आप इन्वेस्टिगेट करा लें, एफआईआर से कराएं, किसी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आमिर इलियास राणा साहब, अच्छी बात है कि तजियाकार हमारे साथ मौजूद थे और आमिर साहब ने एक बात वाज़े कही है कि मैलिफाइड इंटेंशन सदर मुमलिकत के वाज़े नजर आ रहे हैं और उनके सेक्रेटरी भी खत में लिख रहे हैं कि एफआईआर से इन्वेस्टिगेशन कराई जाए। लेट्स सी व्हाट्स गोना हैपन। लेकिन यकीनन दूध का दूध और पानी का पानी होना इस मामले में होना बहुत जरूरी है। एक ब्रेक, ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे कराची में बढ़ते जराइम, नए आईजी की आमद के साथ ही वारदातों में भी इजाफा क्यों, पहले इजलास से ही एडिशनल आईजी 6 गायब नजर आए, मामला है क्या और क्यों क्राइम पर कंट्रोल नहीं पाया जा रहा सिंध में, स्पेशली डिस्कस करेंगे अफजल नदीम डोगर साहब के साथ। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। अमन व अमान की सूरत हाल अगर मुल्क में खराब होगी तो उसका इम्पैक्ट सियासत पर भी आएगा, मईशत पर भी आएगा और हमारे समाज पर भी आएगा, हमारे सोशल लाइफ पर भी आएगा, सिविलियंस हर किसी हर कोई इससे मुतासर होगा। और इस वक्त खबर यह है कि नए आईजी सिंध ने ओहदा उठाया है तो उनके ओहदे के पहले दिन ही दो बड़ी डकैतियां हुई हैं जहां 1,20,00,000 नकद चले गए हैं, एक घर में डकैती हुई है जहां 5 करोड़ का जेवर चले गए हैं, बहुत सारा क्राइम हुआ है। अगर पिछले 7 महीनों के क्राइम के ऊपर मैं कराची में नजर डालूं, जो रिपोर्ट 16 अगस्त को पुलिस की जानिब से शाया हुई है, तो उसके मुताबिक 7 माह के दौरान 51,000 वारदातें हुई हैं, 317 लोगों को डकैतों ने गोलियों का निशाना बनाया है, तकरीबन बताया जा रहा है 87 लोग मरे हैं डकैतों के हाथों, टोटल 317 डेथ्स हैं, 450 डकैतों के हाथों जख्मी हुए हैं, 16,000 मोबाइल फोन छिने हैं, 30,000 मोटरसाइकिलें छिनी हैं और जो हमारे कच्चे के डाकू हैं वो अलग बेकाबू हैं, जिनके लिए 3 अरब रुपए का फंड जारी किया गया है। सोशल मीडिया पर एक मीम चल रही थी कि डाकुओं को 1 अरब रुपए दे दिया जाए तो पुलिस ये 2 अरब रुपए बचा सकती है, खामखा 3 अरब रुपए लगाए जा रहे हैं कि फिर से डाकू वापस आ जाएंगे। लेकिन नए आईजी से बड़े इख्तलाफात भी किए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि जैसे उन्होंने ओहदा संभाला है तो पहले ही मीटिंग में 6 एडिशनल आईजी नहीं पहुंचे। इख्तलाफ ये बताया जा रहा है जराए के मुताबिक कि क्योंकि वो सीनियर ऑफिसर्स हैं जो एडिशनल आईजी हैं और जो आईजी हैं वो उनसे जूनियर हैं तो इसीलिए कुछ इख्तलाफ है, तो इसीलिए नए आईजी राजा रफत मुख्तार के आने के बाद कुछ अनबन की सूरत हाल पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर देखी जा रही है। और अगर पुलिस डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस देखें तो वो भी राज फाश हो जाता है। क्या वजह है कि हमारी पुलिस आज तक अमन व अमान की सूरत हाल पर काबू पाने में मुकम्मल नाकाम नजर आ रही है, चाहे वो कच्चे के डाकू हों या कराची जैसे मेट्रोपोलिस के अंदर स्ट्रीट क्राइम हो, पैसे बराबर लिए जाते हैं, काम अधूरा होता है। डिस्कशन करेंगे, मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत बड़ी शख्सियत के मालिक है, अफजल नदीम डोगर साहब। मैं समझता हूं पाकिस्तान के सबसे बड़े क्राइम रिपोर्टर और इंतहाई सीनियर साफी हमारे उस्तादों में से एक हैं। डोगर साहब थैंक यू सो वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त दिया। पहले तो ये बताइए जो अफवाह गर्दिश कर रही है कि सिस्टम के खिलाफ ऑपरेशन होने जा रहा है, क्या ऐसा वाकई है? जी जाहिर है, मैं समझता हूँ कि अब तक जितने सिंध में पुलिस के अफसरान रहे हैं ज़्यादातर एक सलीमी साहब के अलावा या वो सारे किसी न किसी तरह से यहाँ ही उनकी सर्विसेज रही हैं, तो इसलिए एक तासर आमतौर पर ये जाता है कि वो सिस्टम का हिस्सा हैं या बेनिफिशरी हैं या उनके कोई स्टेक्स हैं, इसीलिए सिंध से बाहर से ऑफिसर्स लाए जा रहे हैं। तो इसीलिए ये इस वक्त जो चीज़ हो रही है, मैं समझता हूँ सेक्रेटरी भी बाहर के हैं, आईजी भी बाहर के हैं, सिर्फ आईजी सिंध की तैनाती ही नहीं है, मैं समझता हूँ कि सिंध के लिए ये बहुत बड़ी खबर है, सिंध के हवाले से ये बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि राजा रफत मुख्तार का जो इंतखाब किया गया है, जो हमें हल्के बताते हैं, बहुत कुछ ठीक करने के लिए किया जा रहा है और उनके लिए सिंध कोई फूलों की सेज नहीं है। कराची का क्राइम, कराची की सूरत हाल, कराची इंतहाई जो सूरत हाल रही है वो, इसके अलावा अगर हम कच्चे की तरफ जाएं तो सिंध में एक डाकू राज एक पूरे का पूरा सामने है। सिस्टम के तहत करप्शन की जा रही है, पैसे कमाए जा रहे हैं और पुलिस के अंदर इंतहा की करप्शन है, क्या ये तासुर दुरुस्त है?
मैं समझता हूँ कि तासर ही नहीं हकायक भी हैं इसमें, कि ये तासर ही नहीं है कि हकायक भी हैं कि करप्शन पुलिस में नहीं, पुलिस के सिस्टम पूरा एक मैं समझता हूँ कि बिगाड़ जा चुका है अफसरान की कोशिशों के बावजूद। साबिक आईजी थे गुलाम नबी मेमन, बहुत कोशिश की, अभी एडिशनल आईजी कराची हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं संभालने की, मामलात को ठीक करने की, लेकिन जाहिर है जो नीचे कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, एसएचओ, हेड मोरर, इस लेवल का जो निज़ाम है, ख़ास तौर पर इन्वेस्टिगेशन का जो गड़बड़ है, सारा हर चीज़ के ऊपर जो पहलू जाता है इन्वेस्टिगेशन पे जाता है, वो बहुत कमज़ोर है, जो कि पूरा कोशिश करती रही टॉप मैनेजमेंट जो पहले पुलिस की है या थी, तो लेकिन वो नतायज नहीं मिल पाए। इस तरह फंड्स बहुत ज़्यादा दिए गए, सब चीज़ की गई, लेकिन वो नहीं हुआ। अभी जो ताज़ा एक तो अभी जब राजा रफत मुख्तार आए हैं, तो इसमें एक तासर दिया जा रहा है, जैसे कि आपने भी कहा कि शायद कोई बीच में कोई गड़बड़ है, कोई चीज़ें हैं, जो एक्चुअल सिचुएशन है। अभी थोड़ी देर पहले एडिशनल आईजी कराची से बात हुई, तार जो अपना उन्होंने भी बताया इस चीज़ का कि कोई वो चीज़ नहीं है, कोई धड़ा नहीं है, धड़ा कोई नहीं है, कोई सिर्फ होता क्या है, आप समझें कि एक अचानक से ऐसा हुआ, माजी में होता आया है कि जूनियर पे सीनियर, सीनियर पे जूनियर आते रहे, पंजाब में भी इस वक्त जूनियर आईजी हैं और उनके सीनियर उनके मातहत दे रहे हैं। इसी तरीके से बलूचिस्तान में दो तीन साल पहले हो चुका, वहाँ के जो सीनियर थे वो छुट्टी पे चले गए, बाद में ट्रांसफ़र करा लिए, लेकिन यहाँ एक डिफरेंट क्राइसिस जो आ रहा है, जो देख रहे हैं रियल, जो मैं समझता हूँ वो ये आ रहा है कि 7 एडिशनल आईजीज हैं, 7ों के 7ों हमारे जो मौजूदा अभी आईजी जिन्होंने आज चार्ज लिया है उनसे सीनियर हैं। सीनियर से मैं कहूँगा अब ये हैं 24 के कॉमन में ना, 24 के कॉमन में आप सोचें कि 19 कॉमन के हमारे पास एडिशनल आईजी इमरान याकूब मिन्हास मौजूद हैं यहाँ पर। इसी तरीके से अगर आप बात करें मुजफ्फर शेख जो हैं वो 19 के कॉमन में, फरद जोने जो 21वें हैं, जावेद आलम ओडो 22वें कॉमन के हैं, मुनीर शेख सीनियर पुलिस अफसर 23वें कॉमन के हैं, खादम हुसैन रिंद एक जो हैं वो इनके कॉमन के हैं 24 के, लेकिन अगर हम उनकी तरफ जाएं वो एक नंबर इनसे सीनियर हैं, तो जूनियर वाली पोजीशन में। लेकिन अब ये उन अफसरान के ऊपर है, बुनियादी तौर पे होता क्या है कि उन्होंने काम करना नहीं करना ये नहीं होता। एक जब आज तकरीब हुई या आज जो इजलास हुआ उस इजलास में इस नुक्ता नज़र से नहीं गए कि कोई प्रोटेस्ट था जो मेरी बात हुई उनसे, एक वो ये होता है कि डिकोरम होता है उनके रैंक का या उनके जो सीनियरिटी का, इस लिहाज से अब आगे जाके आज जो शुनीद आ रही है सेटअप करने की कोशिश हो रही है मामले को टैकल करने की, जिनको किसी एक अफसर के छुट्टी पर जाने की भी हम सुन रहे हैं कि वो शायद छुट्टी पे चले जाएं। बताएं कौन से अफसर की बात, इमरान याकूब मिन्हास का हमने सुना है कि वो छुट्टी पे जा रहे हैं, अब उनकी छुट्टी, हालांकि वो कैम मकाम आईजी थे इससे पहले कल तक, वो छुट्टी पे जा रहे हैं, इसी तरीके से और वो होंगे, लेकिन जो हमारी जराए से बात हुई है, सारे नाम बड़ी अच्छी रेपुटेशन वाले नाम है। देखिये सिंध में रहे हैं, अब अगर आप इमरान याकूब मिन्हास साहब की बात करते हैं तो मैं समझता हूँ कि इंटरव्यू किया था, मुझे उनकी बड़ी असूल पसंद अफसर हैं, और एक क्राइसिस सिंध में पहले भी आया था उसके ऊपर भी उन्होंने ही एक तरह से स्टैंड लिया था और काफ़ी एक्टिविटी हुई उसके ऊपर, और इसमें जाहिर है उनका ये राइट है, लेकिन जो धड़ेबंदी वाली बात हमारे जो जराए बता रहे हैं वो नहीं है, सेटलमेंट हो जाना और है। जो कह रहे हैं कि आज उनका पहला दिन था और पहले दिन पे इतनी वारदातें हुई तो उनको वेलकम कर रहे हैं डाकू। देखिए बात होती है कि एक मीडिया फोकस्ड चीज़ें होती हैं, हर बंदे की कोशिश होती है कि नए सेटअप में कुछ ना कुछ अपना असर और सूख सलाम दुआ रखे। वारदातें आए दिन हो रही हैं, अब आज सलूट पेश किया गया कि ये वारदातों का सलूट है, मैं समझता हूँ रोज गलतियाँ होती हैं। पूरी ज़िंदगी मैं कहूँगा हमें क्राइम की खबरें देते आए हैं, बताते आए हैं पाकिस्तान के लोगों को कि क्या सूरत हाल है लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की, आखिर हल है क्या? देखें इनको टास्क देके भेजा गया, मैं पहले अभी ऑफ ईयर में बता रहा था आपको कि हमें अगर कहीं जैकबाबाद, शिकारपुर या कहीं कोई बड़े इंसिडेंट होते हैं तो वहाँ का जो लोकल रिपोर्टर होता है ना वो हालात का शिकार होता है, ठीक है, तो वो कवरेज नहीं कर पाता जो लाहौर या स्टेक होल्डर है या वो मरूब है उनके शख्सियात, तो जो बाहर से रिपोर्टर जाता है ना वो बहुत अच्छे तरीके से टैकल कर रहा है तमाम जो फ्री को बाहर से आईजी आ गया है, तो अब यहाँ जो आईजी आए हैं ये बाहर से आए हैं और पूरे इख्तियारात के साथ जो मैं सुन रहा हूँ आए हैं, और बहुत कुछ करने का कहा गया है और बहुत कुछ मैं समझता हूँ इनसे कराने का कहा गया है, और समझता हूँ कि हमें देखें कराची में ज़िंदगी गुजर रही है, कराची में ही रहना है, तो हमें कराची क्या कर लेंगे कराची में, वो क्या सीसीटीवी कैमरास लगा लेंगे, क्या कौन सा आपकी नज़र में वो तीर मार सकते हैं जैसे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, स्ट्रीट क्राइम कंट्रोल हो जाए? तो मैं समझता हूँ देखें एक्सपीरियंस उनका पंजाब का एक्सपीरियंस है,
यहाँ के तजर्बाकार अफसरान ऑलरेडी उनके साथ होंगे। वहाँ पे तो सेफ सिटी वाले प्रोजेक्ट हुए हुए भी काफी साल हो गए ना, हमारे यहाँ तो हो के नहीं देते, हमारे यहाँ कैमरे लग के नहीं देते। देखें सेफ सिटी प्रोग्राम तो एक बहुत उम्मीद हो चली थी, जब अब कराची के शहरियों ने खुद से सीसीटीवी लगाना शुरू कर दिए, खुद कितना लगा लेंगे, कितना लगा, रास्ता तो यही है हुजूर, खुद से करें, खुद से कितना कर लेंगे, लेकिन एक सेफ सिटी प्रोग्राम अगर लग जाए तो मैं समझता हूँ आपके आधे सोर्सेस तो जो आप अभी बात कर रहे थे बजट की कि डाकुओं को 2 अरब दे दें, तो मैं समझता हूँ डाकू खत्म क्यों नहीं होते हुजूर, ये कोई गठजोड़ है, चोर पुलिस का खेल है कि हम यहाँ से आएंगे तुम वहां से भागना, असल में हुकूमत का हिस्सा होता है ना ये सारा, सब हुकूमत का हिस्सा है, यानी डाकू भी हुकूमत का हिस्सा है जो, हाँ हकीकत है ये बात, मैं बताऊं कि क्यों हिस्सा है, कि आपके कच्चे की जमीनें जो हैं ना उसका टैक्स है, ना उसका अभियाना है, ना उसका कोई और चीज है, सिर्फ वो जमीनों पे फसलें उगानी है और इंतहाई जरखेज जमीनें। तो जब ये निगरान वजीर आला कह रहे हैं कि कच्चे से डाकू के खात्मे करने का भी फैसला कर लिया गया इजलास में, तो वो सब अब झूठ होता है, ढोंग होता है, ड्रामा होता है। निगरान वजीर आला के सेटअप में अगर कुछ सिंध के एक दो मिनिस्टर आ जाएंगे तो वो कच्चे की जमीनें उनकी होंगी, ये तो एक पंजाबी में उर्दू में मिसाल है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो अब हुकूमत जिसके पास होगी, वजारत जिसके पास होगी, कच्चे की ज़मीनें उसके पास होंगी, यही सारे जो लोग जिनको डाकू कहा जाता है बुनियादी तौर पर ये बेनिफिशरी होते हैं, वहाँ काम करते हैं, ज़मीनों पे काम कराते हैं, ज़मीनों पे कब्जे होते हैं, सारा कुछ होता है। तो अब शायद देखें, चूँकि पंजाब से आ रहे हैं राजा रफत मुख्तार, एक आप तनाज़ा सुना भी था पिछले दिनों कि पंजाब ने क्लेम किया रहीम यार खान पुलिस ने कि डाकू हमने मारे, सिंध ने कहा हमने मारे, तो मैं समझता हूँ अगर इनका वहाँ से इनसे ज्वाइंट वेंचर होगा तो शायद कुछ डाकुओं के लिए कोई बुरी खबर हो। ये अफजल नदीम डोगर साहब बेहद मशकूर शुक्रगुजार, आपने अपना कीमती वक्त मुझे दिया, लेकिन आपने जो सबसे खूबसूरत बात की कि डाकू भी इस गवर्नमेंट का हिस्सा है, सिस्टम का हिस्सा है, लेकिन अब पंजाब से नए आईजी के आने के बाद उम्मीद तवक्को है कि अब सिस्टम के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके लिए कुछ खतरे की घंटी है, सिस्टम को बदलना होगा, क्योंकि स्ट्रीट क्राइम का जिन बेकाबू है, रोज लोग लुट रहे हैं, अपनी जानों से हाथ धो बैठ रहे हैं और अंधी गोलियों का निशाना बन रहे हैं, और सिस्टम कह रहा है सब अच्छा है, तो यकीनन सिस्टम को बदलना इस वक्त बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी सिस्टम के अंदर हमारी बच्चियाँ भी भेड़ियों की हवस का शिकार हो रही हैं। डिस्कस करेंगे इस ब्रेक के बाद। ख़वातीन और हज़रात, मेरा दिल कांप उठता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और मैं सोचता हूं हम किस बंद गली में आकर खड़े हो गए। हम वो मुल्क हैं जहां 100 बच्चों के साथ ज्यादती करके एसिड में जलाने वाले पर फिल्म बनाई जाती है, जहां पर 100-100 बच्चों के ज्यादती का इल्ज़ाम जिस इमाम पर होता है उसको मशरूत तौर पर सियासी जमात पुलिस के हवाले करती है, जहां कभी कोई घरेलू मुलाजमा रिजवाला का केस सामने आता है और कभी रानीपुर के फातिमा का केस सामने आता है, और रानीपुर के फातिमा की जो वीडियो सोशल मीडिया पर देखी जाती है उसके बाद तो इंसान कहता है कि हम जिंदा हैं क्यों, हम इस मुल्क में कर क्या रहे हैं, और आखिर कब तक। एक रिपोर्ट हमारी टीम ने तैयार की है, नजर डालिए। पाकिस्तान में हर साल 5.5 लाख से ज्यादा बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाया जाता है। 4 जनवरी 2018 को कसूर की नन्ही जैनब लापता हुई। जैनब की लाश 5 रोज बाद 9 जनवरी को एक कचरा कुंडी से मिली। जैनब को ज्यादती के बाद कत्ल किया गया था। 16 फरवरी 2020 को हंगू के इलाके सर्फखेल से 7 साल मधिया की लाश बरामद हुई। मधिया को भी जिंसी तशद्दुद और ज्यादती के बाद कत्ल किया गया। कराची के इलाके ईसा नगरी में 4 सितंबर को 5 साल मरवा अपने घर से शाम 7 बजे चीज लेने निकली। अगले रोज मरवा की बोरी बंद लाश खाली प्लॉट से बरामद हुई। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक मरवा को ज्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल किया गया था। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिला नौशेरा में जनवरी 2020 को बच्ची इवज नूर मदरसे से जाते हुए लापता हुई। इवज नूर की लाश 4 रोज बाद बरामद हुई। इवज नूर को भी शदीद तशद्दुद और जिंसी ज्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल किया गया था। 16 अगस्त 2023 खैरपुर की तहसील रानीपुर में एक 10 साल लड़की की पुरस्कार मौत की खबर सामने आई। मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट ने बच्ची से जिंसी ज्यादती और तशद्दुद की तस्दीक कर दी है। फातिमा जो कि 9 साल की थी, उसकी कब्र कुशाई की गई, उसे कब्र से निकाला गया और उसकी डेड बॉडी का पोस्टमार्टम किया गया, और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जो सामने आई है उसके मुताबिक बच्ची के साथ वहशियाना तरीके से ज्यादती की गई है। 9 मुख्तलिफ किस्म के बड़े बड़े जख्म उसके जिस्म पर हैं, और तशद्दुद जिस्मानी अलग किया गया, जिंसी तशद्दुद अलग, जिस्मानी तशद्दुद अलग। आखिर हम क्या चाहते हैं, क्या अगर हम अपने बच्चों को नहीं बचा सकते तो सियासत को क्या बचाएंगे, मईशत को क्या बचाएंगे, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को क्या बचाएंगे, अगर हम इन बच्चों को नहीं बचा सकते।
गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ एक सोशल वर्कर मौजूद हैं जो कि आवाज़ उठाती हैं ऐसी बच्चियों के लिए और ऐसे लोगों के लिए जो अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते, और रानीपुर में आपकी खास तवज्जो भी रहती है। शहनाज शेख साहिबा, बेहद मशकूर शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। अब जो ये फातिमा का केस है, अल्लाह ताला हमारी कौम को ये तौफीक अता फरमाए कि हम ऐसे लोगों को कैफर किरदार तक पहुँचाएँ, इनको सरेआम फांसी दें, इनके जिस्म के आज़ाए आज़ा को काटें सबके सामने, ताकि किसी और में हिम्मत ही ना हो ऐसा गंदा फेल करने की। लेकिन ये जो देही इलाके हैं शहनाज, यहाँ पर तो शहर वाली मॉनिटरिंग है नहीं, यहाँ पर तो शहर वाला सिस्टम भी नहीं है, तो यहाँ पर तो बड़े बड़े वडेरे सरदार नवाब बआसानी अपनी वहशी हवस को बुझाने के लिए, क्योंकि आज भी खबर यही आई थी कि असद शाह के घर से मजीद 4-5 बच्चियां मुलाजिमों को हिरासत में लिया गया है, डीएनए करवाना चाह रहे थे फैमिली के लिए, फैमिली बआसानी फरार हो गई। तो ये बासर लोग किस तरीके से हमारी कौम की बच्चियों को अपनी हवस का निशाना बना रहे हैं, शहनाज थोड़ी आप रोशनी डालेंगी? जी बिल्कुल, जितनी भी मजम्मत करें वो कम है। ये जो वाकया पेश आया है रानीपुर हवेली में, पीरों की हवेली में, थोड़ी बहुत अफवाहें तो पहले भी उठती थी कि हवेलियों में इस तरह के काम होते हैं, बच्चियों के साथ ज्यादती होती है और उसके बाद उनको गुम कर दिया जाता है, वो उनका पता नहीं चलता कि वो कहाँ चली गई। मगर ये अफवाहें चलती थी, मगर कोई भी यहाँ पर जो हमारे पुलिस है वो इस के खिलाफ कोई कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि वो बहुत ही बासर हैं। उनके जो अंकल्स हैं या उनके जो फर्द हैं, काफी जो है वो एमपीए हैं, कोई एमएनए है, तो इसी वजह से पुलिस उनके ऊपर छापा हाथ नहीं डाल सकती। मगर अभी ये जो मासूम हमारी बेगुनाह फातिमा फर्डों के साथ जो वाकया पेश आया है, कल जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद, तो यहाँ पर इस तरह गम और गुस्सा है कि हम बयान नहीं कर सकते। ये जो बच्चियों के साथ उस वहशी दरिंदे ने जो इस तरह का ये जो सलूक किया है, हम बता नहीं सकते। हम अगर मेरा बस चले तो मैं उसको चौराहे पे खींच के लाऊं और उसको चौराहे पे लटका दूं। सोशल वर्कर आप लोग क्या कर पाते हैं, आप लोगों ने क्या देखा, आप लोग ने आवाज उठाई तो क्या हुआ, पुलिस ने अब तक क्या किया? जी हाँ, हमने आवाज उठाई, हम उनके गांव गए, उसकी अम्मा से मिले, उसके बाबा से मिले, वहां के अड़ोस पड़ोस से हमने तफसीलात इकट्ठी की। हमें वहां पर जाकर ये महसूस हुआ कि ये गुर्बत की वजह से ये सारे मसाइल हो रहे हैं। शहनाज, ऐसी कितनी फातिमाएं इस वक्त वडेरों की जागीरदारों की हवेलियों में बंद हैं? बिल्कुल, उनके यहाँ बंद हैं, बांधी बनी हुई हैं और वो माँ बाप से मिल नहीं सकती वहां पर। हालांकि 9 साल 8 साल 6 साल की बच्चियां भी वहां से बरामद हुई हैं कल, तो ये तो खुले दहशत गर्दी है। क्यों नहीं उनके खिलाफ स्टेट जो है वो कार्रवाई करती, क्यों नहीं पुलिस उनके ऊपर छापे डालती, क्यों नहीं उनकी बीवी को हिना शाह को क्यों नहीं अरेस्ट किया जा रहा? कानून ये इस तरह से तो नहीं होता ना, अगर कोई बासर हो तो उसके ऊपर कोई कानून नहीं कार्रवाई नहीं होती। क्यों नहीं हिना शाह को अरेस्ट किया जा रहा, क्यों नहीं इंटरोगेट किया जा रहा असद शाह को, क्यों नहीं सर यहाँ पे लाया जा रहा है, उसको छुपाते फिर रहे हैं। जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं, डॉन में भी जो आज जो खबर छाया है उसके मुताबिक तालका का जो अस्पताल का एमएस है उसको भी हिरासत में ले लिया गया है, तो इसे वाजे हो जाता है कि पूरा सिस्टम शराकत दार है, कोई एक कसूरवार नहीं है, और जिसने शराकत दारी की है उसको भी वही सजा मिलनी चाहिए जो इस असद को मिलनी है। उसके ऊपर जो है ना कार्रवाई की जाए, सख्त से सख्त उसको सजा मिले। हमारा कल धरना है, हमारा धरना है, एहतजाज है खैरपुर में, सबसे बड़ा रिकॉर्ड धरना होगा हमारा औरतों का, और इस वैश्विक दरिंदे के खिलाफ होगा, कानून के खिलाफ होगा, गवर्नमेंट के खिलाफ होगा कि क्यों नहीं कार्रवाई किया जाती, क्योंकि वो बच्ची गरीब बच्ची है, इसी वजह से कार्रवाई नहीं हो रही। शहनाज, कितने ऐसे केसेस होंगे? शहनाज, आप क्यों एक सोशल वर्कर हैं और आप ऐसे इलाकों में काम कर रही हैं, रिपोर्टिंग कितने परसेंट होती होगी आपकी नजर में? कितने केसेस ऐसे हैं जो खबरों की जीनत बनते हैं और लोग उन पे शोर उठाते हैं, और बाकी कितने केस ऐसे हैं जिनमें सब खामोश हो जाते हैं, मालूम भी नहीं पड़ता? रानीपुर से पहले तो इस केस को दबाया गया, किसी ने कोई रिपोर्टिंग नहीं की, गरीबों की कोई रिपोर्टिंग नहीं करता, जो 4 पैसे देते हैं उसी की रिपोर्टिंग होती है। देखे ना, गरीबों की आवाज को दबाया
जाता है, गरीबों की फरियाद कोई नहीं सुनता। यहाँ पर हम सोशल वर्कर हम पूरी कोशिश करते हैं कि गरीबों का साथ दें, गरीबों की आवाज उठाएं, गरीबों के लिए इंसाफ मांगे और उनको इंसाफ दिला के रहते हैं, और इंशाल्लाह अभी भी ऐसा ही होगा। हम खामोश नहीं बैठेंगे, हम किसी पीर से किसी वडेरे सरदार से नहीं डरते। आपको पैसों की ऑफर नहीं होती, आपको नहीं बोलते हैं कितने पैसे ले लो, खामोश हो जाओ, बोलते रहते हैं। अभी धमकियां मिल रही हैं पीरों की तरफ से कि आप क्यों गालियां दे रही हैं, क्यों बोल रही हैं। बोलेंगे हम इंसाफ की मांग कर रहे हैं, हम कोई नाजायजी नहीं कर रहे किसी के साथ। अगर अपनी बच्ची उनकी होती तो क्या वो इसी तरह और से शहनाज अगर सोशल मीडिया ना होता तो क्या असद शाह गिरफ्तार होता? बिल्कुल नहीं होता। तो एक ऐसी सोसाइटी में आप रहती है जहां सोशल मीडिया इंसाफ दिलाता है। एसएसपी खैरपुर ने एसएचओ के कहने पे इस केस को दबा दिया था। उसके बाद सोशल मीडिया पर जब ये बात चली, इशू उठा, उसके बाद जीआईजी सक्खर ने एक्शन लिया है। आपके धरने में कौन कौन शामिल हो रहा है, कुछ कुछ क्या मालूम पड़ा है? कौन-कौन तंजीमें होंगी आपके साथ? खैरपुर जिले की औरतें होंगी, गाँव वाली औरतें होंगी, और वो बाकायदा आवाज उठाएंगी। हम सब मिलकर आवाज उठाएंगे अपनी फातिमा। तो सिंध की इतनी सारी खवातीन सियासतदान हैं, शाजिया मरी हैं, शैला रजा हैं, अदी फरियाल टालपुर हैं, उनकी तरफ से कोई नहीं आया आवाज उठाने? कोई नहीं आया। उन्होंने मुजम्मत के दो लफ्ज नहीं लिखे, न बोले हैं, न उनकी फैमिली के साथ किसी ने कोई दुख दर्द शेयर करने की कोशिश की है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर सब खामोश हो गए हैं जैसे उनको सांप खा गया हो। मगर क्योंकि यहाँ पर दोहरा निजाम है, गरीबों के लिए अलग है और अमीरों के लिए अलग। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया शहनाज शेख साहिबा, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। और ये आवाज तो हमने पार्लियामेंट में बहुत बार सुनी है कि यहाँ रईसों के लिए कोई कानून नहीं है। मैं सोचने पर ये मजबूर हूँ कि सिंध की जो खवातीन सियासतदान लीडर्स हैं, बहुत सारी हैं, बड़ी पावरफुल हैं, पोर्टफोलियोज वाली हैं, उनको बड़ी इज्जत मिलती है, बड़ा उनका रख रखाव है, फिर क्या वजह है कि वो नहीं पहुंच रही है एहतजाज करने? वो नहीं गारंटी ले रही कि जो फातिमा के कातिल हैं उनको हम कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे, सरेआम लटकाएंगे? अगर सरेआम नहीं लटकाया गया तो ख्वातीनों हजरात याद रखिए कि हमारे बच्चे इसी तरह ज्यादती का शिकार होते रहेंगे, इसी तरह कत्लेआम उनका जारी रहेगा। ये लड़के भी हैं, ये लड़कियाँ भी हैं, और हम अपनी जिंसी हवस को बुझाने के लिए, इन भेड़ियों की जिंसी हवस को बुझाने के लिए कब तक अपने बच्चे पेश करते रहेंगे, कब तक हम खामोश रहेंगे? एक बहुत बड़ा सवाल है। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला बेदार करे हमारी पाकिस्तानी कौम को कि हम इस गंदी इन भेड़ियों से निजात पा सकें, अपने बच्चों को बचा सकें, मुझे इजाजत दीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।